Hello students, welcome back to VVN online class. So students, let's start our English class. So students, previous video में हमने क्या पढ़ा था? फोनिक साउंड ऑफ ए पढ़ा था ना, तो उसी की हमने एक एक्सरसाइज कर ली है जो पेज नंबर 5 पर दी हुई थी। उसमें फिलिंग द ब्लैंक्स थे, तो उसमें ए साउंड फिल करना था, तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में करवा दिया है। उसी के नीचे नेक्स्ट क्वेश्चन है दिया हुआ है, तो उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। तो उसमें देखिए, आप देख सकते हो उसमें 4 टेबल बनी हुई है और नीचे हेल्प बॉक्स दिया हुआ है। तो इसमें आपको क्या करना है बेटा, ध्यान से देखिए। AR, ALL, AME, AND ये लिखे हुए है ना। तो आपको जो ये हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, इसमें हिंट दी हुई है, कुछ स्पेलिंग्स दी हुई है। तो इनमें आप देखिए, इन स्पेलिंग्स में आपको फाइंड करके यहाँ से स्पेलिंग चूज करके लिखनी है। कैसे लिखने हैं? जिसमें AR हो वो 2 स्पेलिंग यहाँ लिखनी है। जिस स्पेलिंग में ALL हो, इसका साउंड भी A आता हो, जिसमें वोवल A हो, वो 2 स्पेलिंग यहाँ लिखनी है। जिसमें AME हो, वो यहाँ AME की 2 स्पेलिंग यहाँ लिखनी है, और AND वो 2 स्पेलिंग इसमें से फाइंड करनी है हमें और यहाँ लिखनी है। ओके, तो फर्स्ट टेबल में देखिए क्या है, AR। अब AR की स्पेलिंग हमें फाइंड करनी है। ओके, तो फाइंड कीजिए। इसमें ये CALL, CART, कट, ठीक है। इसमें ए साउंड भी आ रहा है, कट, और CART। देखिए AR है ना, और यहाँ भी क्या है, AR। तो हमें AR वाली 2 स्पेलिंग लिखनी है, तो हम ये स्पेलिंग लिख देंगे यहाँ पे, CART, कट। ओके, फिर वन और लिखनी है हमें यहाँ, और फाइंड कीजिए कार्ड की। गेम बैंड, DARK, डार्क। देखिए इसमें AR आ रहा है ना, DARK, डार्क। ओके, तो ये डार्क की स्पेलिंग भी हम यहाँ लिख देंगे, DARK, डार्क। ओके, अब नेक्स्ट देखिए ALL। ये स्पेलिंग हमें फाइंड करनी है जिसमें ALL हो। तो देखिए CALL, तो ALL आ गया ना, तो CALL, कल। ओके, और ए साउंड है इसमें, तो यहाँ लिखेंगे CALL। ओके, फिर नेक्स्ट देखिए, हो गई गेम बैंड, वो भी हो गई TALL। इसमें भी है ना, तो देखिए LL, यहाँ भी ALL और यहाँ भी ALL, तो टॉल। तो ये लिख देंगे यहाँ पर TALL। ओके, अंडरस्टैंड। नेक्स्ट देखिए बेटा, AME। AME कौन सी स्पेलिंग में है, ध्यान से देखिए, GAME। देखिए AME आ रहा है ना, यहाँ भी AME है और ये AME, GAME, गेम। ए साउंड भी आ रहा है, गेम। तो हम यहाँ लिख देंगे GAME, गेम। ओके, फिर वन और चाहिए, BAND क्या की, ये CAME, केम। इसमें भी देखिए AME है ना, तो हम यहाँ लिख देंगे CAME। ओके, अब नेक्स्ट देखिए, कौन सी स्पेलिंग चाहिए हमें, जिसमें AND हो, AND। तो इसमें फाइंड कीजिए, सॉल्व कट, BAND। और इसमें देखिए AND आ रहा है, और इसका साउंड भी देखिए, बैंड, ए साउंड आ रहा है, क्योंकि हम कौन सी एक्सरसाइज कर रहे हैं, ए साउंड की कर रहे हैं, बैंड। ओके, तो BAND, AND भी आ रहा है, तो हमें क्लू मिल गया ना एंड का। तो हम यहाँ लिख देंगे BAND, बैंड। ओके, वन और कौन कहाँ, देखिए LAND, इसमें भी AND है और इसका साउंड भी आ रहा है, देखिए लैंड, ए साउंड आ रहा है इसमें, लैंड। तो हम ये स्पेलिंग भी यहाँ लिख देंगे, LAND। ओके, अंडरस्टैंड। तो स्टूडेंट्स, ये आपकी बुक में पेज नंबर 5 पर है, तो आपको बुक में इसको कंप्लीट करके मुझे पिक सेंड करनी है। ओके, थैंक यू।